क्या था वो? पर बचे। हमारी जान बचाने के लिए शुक्रिया माइटी ईगल। अरे मेरे होते हुए डरने की। सब लोग नक्शे को पकड़ो। लगता है बच जाएंगे। राइट, स्टीयरिंग राइट की तरफ घुमाओ। बॉम्ब प्लीज कह दो ये तुम्हारी पैंट फटने की आवाज थी। मैं पैंट नहीं पहनता। हम में से कोई पैंट नहीं पहनता। $8.1 सेकंड।